को पकड़ा है। उसने शेर की दम को अपनी दम से बांध दिया है। ये शेर को फिरार होने से रोकने के लिए है। हमारे खाने के लिए आपके पास जल्द ही शेर होगा। ने ये सुना, वो चौंक गया। उसे अब यकीन था गीदड़ ने उसे धोखा दिया। तो शेर ने अपने गार के अंदर खड़े खौफनाक जानवर से फिरार होने का फैसला किया। उसने दौड़ना शुरू किया। वो गीदड़ के बारे में भूल गया था। उसने गीदड़ को पत्थरों और कांटों के ऊपर घसीटा। पागल फरार में गीदड़ दो पत्थरों के दरमियान पकड़ा गया। शेर ने अपनी पूरी ताकत से खींचा। इसकी दम कट गई। इस वाकये में गांठ हुआ हुआ करके गीदड़ को पकड़ लिया, मारा गया था।